अस्सलाम वालेकुम। हम आज बनाएंगे जी क्रीम चाट। और क्रीम चाट मिनटों में सेकंडों में बनेंगे, बल्कि 1 मिनट में बनेंगे। ठीक है, हमने जो जो घर पे फ्रूट पड़े हुए थे आप ले लो। मैंने एप्पल ले लिया। ठीक है, ये 2 एप्पल हैं तो एप्पल को काट लिया हमने। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ठीक है, ये अनार है, ये देख लें अंगूर है। और इसको हम ऐसे सारे को मिक्स कर देंगे। ये जो बाहर से आप लेके आते हैं ऐसे पैक हुए होते हैं ना, तो कुछ भी नहीं ऐड होता, ये सिर्फ फ्रूट है। फ्रूटों का टेस्ट होता है, फ्रूट जो मीठे होते हैं, जो अपने अपने पसंद के हैं फ्रूट वो बना लें आप लोग। ठीक है जी, ये देखें फ्रूट्स। उसके बाद मैं लूँगी चाट मसाला। देखें ये चाट मसाला हो गया सक्रिय, कोई बात नहीं। ये देखें ये चाट मसाला हो गया। ठीक है, उसके बाद मैं लूँगी क्रीम। कोई भी क्रीम आप ना ले सकते हो अपनी किसी भी कंपनी की। ठीक है, यहाँ पर लेके अच्छी तरह से इसको सारी निकाल के इसको करते हैं मिक्स। हाँ जी, ये देखें जी मिक्स हो चुके हैं मिनटों में, बल्कि 1 मिनट में। ठीक है, ये तैयार हो चुके हैं क्रीम चाट। और मेरे चैनल को इसी तरह से सब्सक्राइब करते रहे। अपने शेफ़ को इजाज़त दीजिए। टेस्ट विद सिद्रा को। अल्लाह हाफिज़।